नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर श्रेयांश आपका साथी यूट्यूब चैनल योगा केयर डॉक्टर श्रेयांश से मुखातिब हूँ। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय पे बात करने जा रहा हूँ। प्रायः देखा जाता है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ जो वरिष्ठ नागरिक हो जाते हैं उनको कफ की समस्या रहती है। सुबह उठ के खांसी आती है, बलगम निकलता है और जगह यदा कदा थूकते रहते हैं। इसकी समस्या के लिए कई उपचार भी किए जाते हैं, लेकिन वो अंदर से नहीं निकल पाता। बलगम ऊपरी ऊपरी निकलता है और पुनः उसकी जागृति होती है। तो इसके लिए क्या करना आपने, सिंपल सा अनार के छिलके सूखे हुए बाज़ार से ले आने या घर में भी उनके छिलकों को सुखा सकते हैं। उन छिलकों को सुखाकर थोड़ा सा कूट लीजिए और कूट के रात को 1 चम्मच पाउडर 1 गिलास पानी में भिगो दीजिए। गिलास जो है शीशे का हो या मिट्टी का हो, धातु के गिलास में नहीं भिगोना। सुबह उठ के उसको उबालिए और जब आधा रह जाए तो उसको छान के गरम गरम घूंट घूंट करके पीजिए। इससे आपके कफ की समस्या ठीक होगी और साथ साथ आपके जो हार्ट में ब्लॉकेड होती है, नाड़ियाँ बंद हो जाती हैं, उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। धन्यवाद।